हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कासिम मोटो। आज हमारे पास बजाज की पल्सर 125 आई हुई है और ये BS6 मॉडल में है, जिसमें कि ये बिल्कुल न्यू बाइक है और 2 सर्विस भी है। इस बाइक का जो फ्रंट शॉकर होता है, फ्रंट शॉकर वो आवाज़ कर रहा है। फ्रंट शॉकर मडगार्ड से टकराता है, ये वाइज़र और मडगार्ड दोनों आपस में टकराता है। तो इसके लिए मुझे इसका शॉकर रिपेयर करना है। शॉकर में जो भी ऑयल वगैरह लगता है वो हमें डालना है। शॉकर का जो जंपिंग है, जंपिंग को देखते हुए हमें पता चला कि इसका शॉकर बनाना पड़ेगा, इसमें शॉकर ऑयल डालना पड़ेगा। ये देखिए, मैं आपको रियर कैमरे से आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे शॉकर का जो जंप है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। ये देखिए, ये 2 उंगली भी मुश्किल से नहीं रुकता है, जो कि ये ज़्यादा जब जंप करेगा तो ये जो देख रहे गाइस, ये मडगार्ड इस नंबर प्लेट से टकराएगा। हालांकि अलग से इसमें एक कवर लगाया गया है, तो खैर कोई दिक्कत नहीं, फिर भी ये ज़्यादा जंपिंग हो रहा है, इस वजह से ये मडगार्ड जो है इससे टकराता है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, ये दोनों शॉकर हमें बाहर निकालना है और शॉकर में हम नया ऑयल डालेंगे और कितना ऑयल डालना होता है वो भी आपको बताएंगे और कैसे चेंज करना है, कैसे खोलना है वो भी आपको बता देते हैं। इसमें 17 नंबर का पाना चाहिए आपको, 12 नंबर का गोटी हैंडल चाहिए, जिससे कि आप ये डिस्क का पूरा असेंबल खोल सकते हैं और 17 नंबर पाना से चक्का खोल सकते हैं। 6 नंबर का एलंकी आपको यहाँ पे लगाना होगा और 14 नंबर की चाबी या फिर पाना चाहिए, जिसमें कि आप यहाँ पे इस बोल्ट को लूज करेंगे और 6 नंबर की एलंकी यहाँ पे लगाना होगा, जिसमें कि आप शॉकर को बाहर निकाल पाएंगे इसके द्वारा। ठीक है गाइस, उसके बाद 14 नंबर का एलंकी आपको लगाना पड़ जाएगा शॉकर का नट खोलने में और फिर बाकी आप शॉकर ऑयल रख लीजिए और इसमें कितना डालना है वो आपको बता देते हैं खोलने के बाद। तो शॉकर तेल इसमें कम डाला हुआ है, करीब 120 या 30 ml ही इसमें पड़ा हुआ है। तो देखिए, इसमें टोटल ये 200 ml ऑयल है इसमें, लेकिन हमें इतना नहीं डालना है, हमें यहाँ तक डालना है, करीब 175 ml हमें डालना है। ठीक है, ज़्यादा है इसमें। यहाँ तक हमने रखा, 175 ml हम इसमें डालेंगे। तो दोनों शॉकर में हमने ऑयल डाल दिया और इसका ये देखिए नाप, यहाँ से अगर मैं इसको नाप कर देखूँ तो ये 4 उंगली हमारा और बाकी 1 उंगली और आएगा, तो 5 उंगली के बराबर। और ये शॉकर यहाँ पे टाइट होता है, हैंडल टी में यहाँ पे टाइट होता है। तो टोटल हमने करीब 3 उंगली इसका जंपिंग रखा है यहाँ पे। ठीक है, इसमें होता क्या, देखिए जो थोड़ा ज़्यादा वेट का होता है चालक, तो उसका शॉकर ज़्यादा जंप करता है, तो इससे शॉकर भी कभी क्या आवाज़ करता है। ये शॉकर जो है रेड से टकराता है यहाँ से और आवाज़ करता है, तो उसे ख़राब लगता है चलाने में। और जो कोई हल्का आदमी है तो उसके लिए भाई तो वही ठीक था जो पहले था, बाकी फिर भी थोड़ा बहुत लगना चाहिए उसमें। अब ये सही है, इसको फिटिंग करते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से शॉकर का काम हो गया है और मैंने बाइक को चलाकर भी देखा, काफ़ी अच्छा लगने लगा। पहले से जंपिंग अब कम होने लगी है, पहले काफ़ी ज़्यादा ये शॉकर लूज था और हमने ये वाला कवर भी खोल दिया।